हर सुबह रामू की खिड़की पर एक चिड़िया आकर 3 बार चोंच मारती थी। रामू को अच्छा लगता था, लेकिन जिस दिन रामू बीमार था, चिड़िया फिर भी आई और लगातार चोंच मारती रही। रामू ने खिड़की खोली, चिड़िया उड़ गई, लेकिन जमीन पर एक कागज गिरा। उस पर लिखा था, आज मत निकलना। रामू घबरा गया। उसी पल बाहर जोर का धमाका हुआ। पास का पेड़ गिर चुका था। रामू समझ गया, वो चिड़िया कोई आम चिड़िया नहीं थी।